हनुमान जी के 3 ऐसे गाने जिनको सुनने के बाद तुम्हारे भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे, एक अलग ही लेवल की एनर्जी आ जाएगी। और अगर तुम किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या कोई नया काम करने जा रहे हो, फिर तो तुम्हें ये गाने जरूर सुनने चाहिए। मैं पर्सनली ये गाने सुनता हूँ और मेरा आफ्टर और बिफोर कुछ और ही होता है। इस लिस्ट में तीसरा है महाबली महारुद्रा। दूसरा है हनुमान मूवी का रघुनंदन सॉन्ग। इसे सुनते ही गूज़बम्स से आ जाते हैं। और पहला है इपिक हनुमान चालीसा बाय अगम अग्रवाल। नॉर्मल हनुमान चालीसा जब हम